था सभी ने राम राम जी। तो आज के वीडियो को मैं आप जान एक और आसन का बारे में। आज को जो आसन है बिको नाम है मकरासन। और आज मकरासन को पहलो भाग है। एक बाद का मैं एक आसन और है जगह मैं था ना आगे के वीडियो को मैं बताशू। आज को जो आसन है भाई बहुत ही अच्छा है जगह इका लाभ है। मानसिक जी थकान हुए बात दूर हुए आसन करना जो सब आसन और बाल से आसन में हुए भी हिसाब से जी मानसिक थकान हुए बात दूर हुआ आसन आप करा था। एक साथ कमाई खांसी जुकाम सर्दी आंख में भी बहुत ही बढ़िया जगह लाभ है। इसके अलावा कमर दर्द और रीढ़ की हड्डी को दर्द है बिकमा भी बहुत ही बढ़िया लाभ मिल रहा है आसन करना हूँ। और इसके अलावा मोटापन भी दूर करा है। मोटापा का अलावा पेट बढ़ो है वो भी आप धीरे धीरे आसन करा तो वो पेट भी कम हुआ है। और आप नियमित रूप में अपन रेगुलर करना है और एकदम सरल है जो आसन हो सभी आप सभी इस आसन कर सको हो। और यह आसन करने के लिए अपन कहीं करना मैं थाने बताऊं। यह आसन करने के लिए अपन छाती के बल लेटनो है। देखो सौ पहले अपन छाती के बल है जो लेट जानो है। बिक बाद कमा अपन जी दोनों हथेली है आपने गाला के लगा लेनी है। इस साबू देखो इस साबू लगा के बाद कमा पैर अपना सीधा रहना चाहिए बिल्कुल। एक हाथ अपन जमीन का टच करना है एक आपने गाल का टच करना है। फिर सांस अंदर खींचनी है अपन अंदर सांस भरनी है। और वो एक गाल है वो कंधो है वो अपन जमीन का टच करना है। वो हाथ है जो जमीन पर रहना चाहिए। देखो सांस अंदर खींचते हुए अपन जमीन का टच करना अपनो कंधो देखो बिक बाद सांस छोड़ते हुए वापिस बहुत ही बढ़िया है जगह लाभ है आसन का भाइयों। बिक बाद दूर छोड़ो जो हाथ आपने गाल का लगा लेना है दूर छोड़ो जमीन का टच कर लेना है। बी के बाद में सांस अंदर भरना और वापिस आपनो कंधो है जो जमीन का टच करना अपन। वापिस सांस छोड़ते हुए अपन बीच में आ जाना है। बी के बाद गवा एक बार और देख लो। देखो बाद में अपन वापिस से सुखासन है बिकमा आ जानो है। और यह आसन का बहुत ही बढ़िया है जिसका लाभ है एकदम सरल आसन है। और जो कुबड़ापन है वो भी यह आसन दूर हुआ है। और कमर दर्द जितनी भी शिकायत हुआ है सब में आराम मिला है यह आसन में। तो बहुत ही सरल है जो आसन है आप सभी ये आसन कर सको हो। तो योगासन रेगुलर कराया करो भाई मेरे तो वही करना है। तो आप मिला अगले वीडियो को अगले योगासन के साथ में। तो था सभी ने राम राम।